हाँ तो गाइस ये रहा मेरा दिन का पहला ऑर्डर। और भाई साहब ये देखो बम ब्लास्ट होने के बाद 18 का सीन, पुलिस बहुत ज्यादा थी यहाँ पर भी। मैं चल दिया GIP से नेक्स्ट ऑर्डर लेने। बहुत देर से मैं इस रेस्टोरेंट को ढूंढ रहा था, बहुत देर के बाद ही मिला मेरे को। तो यहाँ से मैंने कुछ देर के बाद ऑर्डर उठाया। ये रहा मेरा ऑर्डर। और ये देखो छोटे बच्चों की बस। GIP के अंदर का सीन बहुत प्यारा था भाई साहब। ऑर्डर लेके फिर मैं निकल गया बाहर की तरफ। फिर मेरे को ठंडी लग रही थी, मैंने पहना जैकेट पहन के ये ऑर्डर भी कस्टमर के लोकेशन पे पहुंचा दिया। अगला ऑर्डर उठाने गया तो मेरे को यहाँ पे रेड लाइट पे थोड़ी देर तक वेट करना पड़ा, जब तक रेड लाइट खत्म नहीं हुई। फिर भी मैं वेट कर लेता हूँ। अगला ऑर्डर उठाया मैंने चीज केक से। इस ऑर्डर को भी मैं टाइम पे पहुंचा दिया कस्टमर के पास।